بسم الله الرحمن الرحيم سورة الأنعام آیت نمبر 151-152 آج کا ہمارا سبق ہے. گزشتہ آیات میں جانوروں کی حلت اور حرمت, پھر مشرکین کا اپنے اوپر ایسی چیزوں کو حرام کر دینا کہ جو اللہ کی طرف سے جن کو حرام نہیں کیا گیا تھا, اب انہیں 10 احکامات بتائے جا رہے ہیں کہ اصل احکامات یعنی کسی جانور کو کسی بت کے نام پہ چھوڑ دینا, اس کو سانڈ بنا لینا, یہ اصل نہیں ہے. اصل یہ ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے جو چیزیں تمہارے اوپر حرام کی ہے ان کا خیال رکھو. اور وہ 10 چیزیں ہیں جو ان 2 آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے کر قل, آپ کہہ دیجئے, تعالو, آؤ تم, اتلو, یہ یہ ہے اس کا, میں پڑھ کر سناتا ہوں, یہ حمزہ متکلم والا ہے, اتلو ہے اصل میں لیکن واو کو ہٹا دیا ہے. اتلو میں پڑھ کے سناتا ہوں, یعنی میں تلاوت کرتا ہوں, تلاوت اسی سے, اتلو میں پڑھ کے سناتا ہوں, ما کیا جو حرما حرام کیا ربکم تمہارے رب نے, علیکم وہ میں ابھی تمہیں پڑھ کے سناتا ہوں, جو تم اپنے اوپر حرام کرتے ہو وہ حرام نہیں ہے, مجھ سے سنو. نمبر 1 عقائد میں اللہ تشرکو بھی شیئا, یہ کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا, ان لا, یہ کہ لا نہ تم شریک ٹھہرانا بھی اس کے ساتھ, شیئن کسی کو. نمبر 2 وبالوالدین احسانا, اور والدین کے ساتھ احسان کرنا, حق کی ادائیگی نہیں کہا جا رہا ہے, حق کی ادائیگی نہیں, حق کی ادائیگی کے بعد ان پر احسان کر دینا. حق تو ادا کرنا ہی کرنا ہے, احسان کا مطلب یہ ہے والدین کے ساتھ کہ ان کے مانگے بغیر, آپ سے کوئی چیز طلب کیے بغیر آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے کہ میرے والدین کو اس وقت کس چیز کی ضرورت ہے, جس سے ان کا دل خوش ہو. وبالوالدین احسانا, اور قرآن کریم میں جہاں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا حق بیان کیا وہاں وہاں اللہ تبارک و تعالی نے والدین کا حق بیان کیا, اور اس کی شاید وجہ یہ ہو کہ اللہ تبارک و تعالی انسان کے لیے خالق حقیقی ہے, اور والدین کو اللہ تبارک و تعالی نے بندے کے لیے خالق مجازی بنایا. یک گنا, کیونکہ خلقت کا اللہ تبارک و تعالی نے زہری بالے والدین کو اولاد کی پیدائش کا سبب اور ذریعہ بنایا, جو اللہ تبارک و تعالی کا کام ہے, اور دوسرا یہ کہ اس کے بعد جب تک بچہ خود کمانے کے قابل نہ ہو رزق دینے کی ذمہ داری تو اللہ کی ہے, لیکن دنیا میں وہ کس کے ذمہ لگایا, والدین کے ذمہ, پہلے ماں کرتی ہے پھر باپ کرتا ہے اور دونوں مل کے کرتے ہیں, اس لیے والدین کا حق سب سے زیادہ ہے. وبالوالدین احسانا ولا تقتلوا اولادکم, اور نہ تم قتل کرو اولادکم اپنی اولاد کو, من املاق, بھوک سے, بھوک کے ڈر سے,
भाई ये खाएंगे किधर से, इस बुनियाद पे कत्ल ना करो। आज के इस इतने जो है ना अप टू डेट ज़माने में भी बहुत सारे लोगों का कंसेप्ट ये है कि भाई जो है ना बच्चे पैदा होंगे तो वो किधर से खाएंगे। और कत्ल औलाद की आज मुख्तलिफ सूरतें हैं मुआशरे में। पहले ज़माने में तो बच्चा पैदा होता था उसको कत्ल किया जाता था, आजकल के ज़माने में तो पैदा होने से पहले ही उसको कत्ल कर दिया जाता है। तो वला तक्तुलू औलादकुम मिन इमलाक, देखो अगला बड़ा अजीब जुमला है, ये तुम्हें रिज़्क कौन दे रहा है? नहनु नरज़ुकुकुम, तुम्हारे रिज़्क की जिम्मेदारी हमारी है, हम दे रहे हैं। तो जब वो दुनिया में आएगा तो वइयाहुम, इन औलाद को भी रिज़्क की जिम्मेदारी हम ही देंगे, इसलिए हमने रिज़्क देना है, तुमने नहीं देना। नहनु, हम, नरज़ुकुकुम, रिज़्क देते हैं कुम, तुम्हें, व इयाहुम, और उनको भी, ये इयाहुम ये औलाद जिनको तुम कत्ल कर रहे हो इस डर से कि भाई ये बाद में खाएंगे किधर से। नंबर चार, वला तक्रबुल फवाहिशा, और ना तुम करीब जाओ, फवाहिश, फाहिशतुन की जमा है बेहयाई, जिसको जिना भी कहते हैं। यहाँ ये नहीं कहा करो नहीं, बल्कि कहा गया उसके गोया कि बेहयाई के जो असबाब है वो असबाब भी इख्तियार ना करो, उसके भी करीब ना जाओ, क्योंकि जब बेहयाई के असबाब इख्तियार करोगे तो बेहयाई में जाओगे। वला तक़रबुल फवाहिशा, आजकल हमारे जितने भी मल्टीनेशनल कंपनियां हैं या जितने भी एड्स हैं उसमें बग़ैर खातून, और वो खातून भी अल्लाह माफ़ करे, बरहना जिस्म के, उसके बग़ैर नामुकम्मल है, हर चीज़ पे जो है ना वो ख़वातीन की तस्वीर है। ये फवाहिश है सारी, वला तक़रबुल फवाहिशा, और तुम ना करीब जाओ बेहयाई के, माँ ज़ाहरा, जो खुली हो यानि ज़ाहिर हो, मिनहा ऐ मिनल फवाहिश, ये उस फवाहिश में से, बेहयाई से, वमा वतन, और जो पोशीदा हो, छुपी हो, ये बतन कहते हैं पेट को, यानी जो अंदर हो। नंबर पाँच, वला तक्तुलुन नफ्स, और ना तुम कत्ल करो, अन्नफ्स अल्लती, उस नफ्स को, उस जान को, अल्लती जिसको हर्रम अल्लाह, हराम किया अल्लाह ने, इल्ला बिल हक, मगर हक के साथ। ये कुरान में कई मकामात पर है, हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मकामात बताए जिसमें कत्ल करने की गुंजाइश है। जो इल्ला बिल हक का इस्तिस्ना है कि भाई किसी मुसलमान को, किसी जान को कत्ल करना जायज़ सिवाय तीन जगहों के। नंबर एक, अगर कोई बंदा किसी दूसरे को कत्ल करता है तो क़िसासन इसको कत्ल किया जाएगा, इसकी गुंजाइश है। नंबर दो, अगर कोई आदमी मुसलमान है और फिर दोबारा मुर्तद होता है, मन बद्दल दीनहु फक्तुलूहु, जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अलमारिकु लिदीनिही, अपने दीन से निकलने वाला बंदा, उसको कत्ल किया जाएगा। नंबर तीन, शादीशुदा है और शादीशुदा होने के साथ साथ उसकी रुख्सती भी हो चुकी है और उसके बाद वो जिना का इर्तिकाब करता है तो इसको कत्ल किया जाएगा। उसके अलावा किसी और सूरत में कत्ल करने की गुंजाइश नहीं है। ये वला तक्तुलु नफ्स अल्लती, और ना तुम कत्ल करो उस नफ्स को, जान को, हर्रम अल्लाह। बाकी वो जो तीन मकामात मैंने बताए, ज़ाहरी बात है वो भी ऐसे नहीं कत्ल किया जाता है। अगर कोई आदमी मुर्तद होता है तो मुर्तद को ऐसे नहीं है कि उसने मुर्तद हुआ और पकड़ के उसको कत्ल किया, नहीं, इस्लाम में ये कानून नहीं है। वहाँ कानून ये है कि आपने उसको तीन दिन की मोहलत देनी है, और उसके साथ पहले कि भाई तुम क्यों दीन छोड़ के जा रहे हो उसके साथ डिबेट करना है, और तीन दिन की उसको मोहलत देनी है। अगर तीन दिन तक वो फिर भी वापस नहीं आता, अगर तीन दिन में वो वापस आ गया तो फबे हा, वो दोबारा मुसलमान भी हुआ
और उसकी बीवी के साथ उसका निकाह भी बरकरार है, लेकिन अगर तीन दिन में वो मुसलमान नहीं हुआ तो फिर कत्ल की गुंजाइश है, लेकिन ये कत्ल की गुंजाइश ये मेरे और आपके पास नहीं है, ये इख्तियार भी किसके पास है, ये हुकूमत वक्त के पास है, ये वो करेगा। वला तक्तुलुन नफ्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक ज़ालिकुम वस्साकुम बिही, इसकी वसीयत की है तुम्हें, ज़ालिकुम ये वस्साकुम हुक्म दिया, वसीयत की, हुआ ज़मीर है अल्लाह की तरफ, कुम तुम्हें बिही जिसकी, तुम जो चीज़ें कह रहे हो ये हराम ये हराम इसको अल्लाह हराम, वो नहीं है, असल चीज़ ये है ज़ालिकुम वस्साकुम बिही, अल्लाह इसकी वसीयत करता है तुम्हें, इसका हुक्म देता है, लअल्लकुम ताक़िलून ताकि तुम ताक़िलून समझ जाओ, अकल हासिल करो। वला तक़रबू मालल यतीम नंबर 6, और ना तुम करीब जाओ मालल यतीम, यतीम के माल के, यहाँ पर भी ये नहीं कहा कि यतीम के माल को इस्तेमाल ना करो, बल्कि कहा कि यतीम के माल के करीब भी ना जाओ, क्योंकि ज़्यादा अंदेशा इस बात का है कि यतीम के माल के करीब जाने से आप उसमें खयानत के इर्तिकाब करोगे। इल्ला बिल्लती ही अहसन, आगे बताया हाँ ज़ाहरी बात है यतीम का कोई नहीं है, उसके पास माल है और आप उसकी अच्छाई करना चाहते हैं, तो उस अच्छाई के लिए अगर आप यतीम का माल लेकर उसका गार्डियन बनते हैं तो शरीयत में उसकी क्या है गुंजाइश है, इल्ला बिल्लती मगर उस तरीके से, ही अहसन जो बेहतर हो। हत्ता कब तक, यहाँ तक, यबलुगा कि वो पहुँच जाए, अशुद्ध वे बुलोगत अपनी या जवानी अपनी, असल में अशुद्ध कहते हैं ताकत को, जब वो अपनी ताकत को पहुंच जाए, उसके अंदर क्या आ जाए समझ बूझ आ जाए, और वो अपने माल को खुद संभालने की जैना अब अपना माल खुद संभाल सकता है, तो फिर उसके बाद उसका माल उसके क्या कर दो हवाले कर दो। ये अगला है वा औफुल कैला, और पूरा दो अल कैला माप, वल मीज़ाना और वजन, दूध डाल रहे हो ये कैल है आपने बस किलो का हिसाब है, इसी तरह गंदम की बोरी दे रहे हैं आप कह रहे हो मन है ये कैल है, तो वह औफुल कैल, कैल भी पूरा दो, माप है वो पूरा दो, वल मीज़ान और वज़न भी पूरा करके दो, ये असल हुक्म है कि जो अल्लाह की तरफ से है, बिल किस्त किसके साथ आदल और इंसाफ के साथ, ला नुकल्लिफु नफ्सन, ये अहकाम ऐसे नहीं है कि हमने कोई इंसान पे बोझ डाला, नहीं ये बोझ नहीं है, ला नुकल्लिफु हम नहीं तकलीफ देते हैं किसी नफ्स को, इल्ला वुसाहा मगर उसकी गुंजाइश के मुताबिक, लानो कर ले को हम तकलीफ नहीं देते नफ्सन किसी नफ्स को, इल्ला वो साहा मगर उसकी वो साथ और गुंजाइश के मुताबिक, व इदा कुल तुम और जब तुम बात करो, कहो फ़ादिलो पस इंसाफ से करो, वलौ काना ज़ा क़ुरबा अगरचे हो रिश्ते वाला क़ुरबत वाला, करीब बंदा भी कोई है तो उसके मुआमले में भी ये नहीं है कि भाई ये मेरे हमज़बान है इसलिए मैंने इसके हक सच दोनों में बातिल में भी इसका साथ देना है, नहीं आपने हक का साथ देना है,
अगर आपको अपने रिश्तेदार के ख़िलाफ़ भी गवाही देनी पड़ जाए और सच बात कहनी पड़ जाए तो आप कह दो वलौ काना ज़ा क़ुरबा। और दसवां हुक्म ये है वबिअहदिल्लाह, और अल्लाह के आहद को औफू पूरा करो। और अल्लाह का आहद क्या है? अल्लाह ने आलम अलस्त में लिया था अलस्तो बे रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? सब ने कहा था कालो बला। और अब दूसरा आहद क्या है? जब बंदा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये भी एक अल्लाह से आहद है, उसको पूरा करो। ज़ालिकुम वस्साकुम बिही, ये चीज़ें हैं जिसकी अल्लाह तुम्हें क्या कर रहा है? वसीयत कर रहा है, हुक्म दे रहा है। लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम क्या कर लो? नसीहत हासिल कर लो। ये कल जो है ना बिल्कुल आखिर में वहुम बेरब्बिहिम यादिलून, मैंने इसका माना किया था एहराज, मुझे थोड़ा सा इसमें डाउट हुआ था। ये यहाँ जो है ना शरीक ठहराने के माने में, कि वो अपने रब के साथ शरीक ठहराते हैं। ये अदल का जब अन सिला आता है ना, इसके साथ अन लगता है, फिर ये माना इसका क्या आता है? एहराज करना। जैसे कहते हैं अदल अन तरीक, कि फला आदमी रास्ते से क्या कर गया? हट गया। वो हटने के माने में आता है जब अन का सिला आता है। जब बा का सिला आता है तो फिर उसके माने में है शरीक ठहराना। तो आखिर में वहुम बि रब्बिहिम यादिलून, और वो अपने रब के साथ क्या करते हैं? साजी बनाते हैं, बराबर ठहराते हैं। वहाँ वो बराबरी के माने में है। अल्लाह मुझे आप सबको समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए। اللهم ربنا آمين حمد الشاكرين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم يسر الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله يا شافع الأمراض يا دافع البليات يا حل المشكلات اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم अब दूसरे ज़मीर हमारे पास यहाँ कोई जगह नहीं है कि उसको उनकी तरफ ज़मीर लौटा दे और इसके साथ मिल के आए, इसलिए उसको अलग कर दिया था। कि असल में अल्लाती पिछले को अगले के साथ मिलाने का काम करता है, तो उर्दू के जिस लफ्ज़ के साथ वो मिल जाए आपने मिलाना है बस। अल्लाती और अल्लज़ी, ये दोनों ना इसको असमाए मौसूला कहते हैं, वसल का काम करते हैं, पिछले को अगले से मिलाते हैं। अब वो उर्दू में, चूँकि उर्दू की वो इतनी वो नहीं है ना, इसलिए हम जिधर बस जिसके साथ वो मिले हम फिर उसको मिलाते हैं उसके साथ। ना खसी को पैगम्बर सल्लम चिकम क़ुरबानी करे वहा कबशाई ने खसी ने अमलाई ने पैगम्बर सल्लम खसी मेंढे कड़े हुए खसी असल के था खसी वह खा गई तो मज़ेदार आई और बल न खई डेरा खई।